मैं डॉक्टर दीपक सिंह। आज एक क्लिनिकल टॉपिक हार्ट साउंड फिजियोलॉजी से रिलेटेड भी है, प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन और क्लिनिकल पार्ट है ये, जिसमें हर फिजिशियन को एक स्टेथो उसके पास है। उस स्टेथो का यूज कहाँ पे होता है? सबसे ज़्यादा होता है हार्ट साउंड को देखने में, फिर लंग्स के डिजीज को देखने में, फिर कहीं पर और भी यूज कर सकते हैं। तो बता रहे थे कि हार्ट साउंड क्या होता है। हार्ट के द्वारा जो साउंड डेवलप होता है, कैसे? मूवमेंट ऑफ ब्लड, तो लिखिएगा उसमें मेन डिफिनेशन क्या होती है कि ड्यूरिंग मूवमेंट ऑफ ब्लड इन हार्ट प्रोड्यूसेस साउंड नोन एज हार्ट साउंड। यानी हार्ट में जब ब्लड जाता है ना, तो ब्लड क्या करता है? फोर्सफुल अटैचमेंट होता है। फोर्सफुल अटैचमेंट होने की वजह से वहाँ पर एक साउंड क्रिएट होती है। अब इसका एम क्या है? ये डिटरमाइन हार्ट फंक्शन, वाल्व फंक्शन एंड अदर्स डिजॉर्डर्स। तो हार्ट में साउंड को देखना, इसको बताया कि इसमें लोग सुनते हैं। कैसे सुनते हैं हम लोग? एक स्टेथोस्कोप लगा करके। हम ऐसे नहीं सुन सकते हैं किसी पेशेंट के हार्ट का साउंड। अब हम लोग बात करते हैं ये साउंड है क्या, एम क्या है, तरीका क्या है, कैसे जानते हैं। सबसे पहला चीज़ कि आपको मालूम होगा, कार्डिक साइकिल में हम एक सर्किल पढ़ाए थे आपको, वीडियो में देख लीजिएगा कार्डिक साइकिल। उसमें आउटर पार्ट में, आउटर जो पार्ट था ना, वो था आर्टियम के लिए, और बताए थे कि यहाँ पर हर 0.8 सेकेंड पर 0.8 सेकेंड पर एस ए नोड से, है ना, एस ए नोड से क्या बनता है? वेव बनता है। जैसे ही एस ए नोड से वेव बनता है तो एट्रियम को सिस्टोल करता है 0.1 सेकेंड में, और जो बीच वाला सर्किल अंदर वाला वो वेंट्रिकल के लिए बताता है। ये वेंट्रिकल के लिए है। तो जैसे ही एट्रियम सिस्टोल हो जाता है, जो वेव है वो हार्ट में के नीचे चला आता है, वेंट्रिकल फिर सिस्टोल होता है, तो वेंट्रिकल सिस्टोल होगा। ये बताया है एर्टिक भाल्व को, ये है पल्मोनरी भाल्व, ऑर्टिक भाल्व, पल्मोनरी भाल्व, और यहाँ पे है राइट एवी भाल्व, यहाँ पर लेफ्ट एवी भाल्व, याद रखिएगा। तो यहाँ से क्या होता है ना कि वेंट्रिकल सिस्टोल होता है, और वेंट्रिकल सिस्टोल का टोटल ड्यूरेशन कितना होता है? 0.3 सेकेंड, 0.3 सेकेंड। और डायस्टोल कितना देर में होता है? 0.5 सेकेंड में। तो इसमें जो होता है, फर्स्ट से जैसे ही वेव नीचे आता है ना, तो वेव जैसे ही नीचे आता है, तो ये ब्लड जो होता है ना, हम इसको थोड़ा सा हटा रहे हैं थोड़ा समझने के लिए आपको। ये तो याद रखना कि वेंट्रिकल से निकला हुआ है ये, है ना। तो जैसे ही ब्लड यहाँ पर वेंट्रिकल में ब्लड है, और जैसे ही सिस्टोल होना चाहेगा ये, वैसे ही क्या होता है, याद रखिएगा, ये ब्लड इस पर फोर्स लगाता है। किस पर? भाल पे फोर्स लगाता है। यहाँ से ब्लड किस पे फोर्स लगाएगा? भाल पे फोर्स लगाएगी। राइट की तरफ ट्राइकस्पिड भाल पे, लेफ्ट में बाइकस्पिड भाल पे। तो भाल पे जब वो फोर्सफुली प्रेशर डालती है, किस समय? इसके सिस्टोल के समय। तो वेंट्रिकल के सिस्टोल के समय ये ब्लड जो होता है बैक फोर्स डेवलप करती है भाल पर। तो बैक फोर्स डेवलप करती है दोनों तरफ से, राइट एवी भाल पे भी, लेफ्ट एवी भाल पे। तो बैक फोर्स डेवलप करने के कारण भाल जो होता है बंद हो जाता है। कौन सा भाल? एवी भाल। तो बंद जब होता है तो ब्लड जो होता है उस पर एक प्रकार का प्रेशर डालता है, जिसके कारण एक साउंड बनता है। तो क्या क्या बोले बिल्कुल सुनिएगा, इसको हम अलग कर देते हैं। जैसे देखो ये भाल्व है, ये भाल्व है, एवी भाल्व कई बार बना रहे हैं, और यहाँ पे ब्लड है भरा हुआ। जैसे ये सिस्टोल होना चाहेगा ना, तो ब्लड जो है इधर की तरफ प्रेशर डालेगा। जैसे ही प्रेशर डालता है ना, वैसे ही ये भाल्व क्या होती है ना, क्लोज हो जाती है। जैसे भाल्व क्लोज होता है तो ये जो धक्का से ब्लड इस पर प्रेशर डालती है, जिसकी वजह से एक साउंड बनता है, जिसको हम लोग क्या बोलते थे हम लोग? फर्स्ट हार्ट साउंड। तो फर्स्ट हार्ट साउंड यहाँ पे बनता है, जिसको बोलते हैं IVVC, और इस समय बनता है हार्ट साउंड फर्स्ट। ठीक है। अब ये हार्ट साउंड फर्स्ट जो बना है, कहाँ बना है? हार्ट में बना है। तो हार्ट में कहा, हार्ट क्या है? एक क्लोज चैम्बर जैसा है। तो उसमें जो भी साउंड डेवलप होगी, ब्लड प्रेशर डाला ना, तो भाल्व के क्लोज होने से, भाल्व के क्लोज से साउंड नहीं बनता है। क्लोज होने की वजह से ब्लड इस पर प्रेशर डालती है ना, इसलिए एक साउंड बनता है। तो ये जो साउंड बना, ये भी भाल्व के क्लोज होने के समय, होने से नहीं बोलते हैं, होते समय ये बोलते हैं, उसके क्लोज होने से नहीं होता, याद रखिएगा। ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ ए वाल्व,
ओनली नॉट फॉर द एवी वाल्व। तो क्लोज होने के समय ब्लैक फोर्स डेवलप होता है, इसको बोलते हैं फर्स्ट हर्ट साउंड। और ये चूंकि हॉलो चेंबर से बनता है इसलिए इसको बोलते हैं लब कहते हैं, लब जैसा आता है इसमें साउंड। तो अब क्या होता है कि जैसे जैसे फिर अब बोला यहाँ पर फर्स्ट हर्ट साउंड हो गया, यहाँ पर रैपिड इजेक्शन होगा, स्लो इजेक्शन होगा, अब फिर यहाँ से डायस्टोल होना स्टार्ट होता है। पहले बोलते हैं प्रोटोडायस्टोल, डायस्टोल प्रोपर, अब फिर यहाँ से अब क्या होगी ना, अब ये फिर क्या डायस्टोल होना स्टार्ट होगी। वेंट्रिकल जैसे ही डायस्टोल होना स्टार्ट होता है वैसे ही क्या होता है कि ऑर्टिक वाल्व पे या कोरोनरी वाल्व पे एक बैक प्रेशर फिर डेवलप होता है ब्लड का। जैसे बैक प्रेशर डालता है यहाँ पे सिलुलर वाल्व पे, तो सिलुलर वाल्व क्या होता है, क्लोज हो जाता है। तो सिलुलर वाल्व जैसे ही क्लोज होगा तो ब्लड इस पर प्रेशर डालती है, फोर्सफुल प्रेशर डालेगी, तो यहाँ भी एक साउंड डेवलप होगा। तो चूंकि ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है इसलिए यहाँ पर जो साउंड डेवलप होगा वह साउंड क्या कहलाएंगे, HS2 फर्स्ट सेकंड हर्ट साउंड, और इसको बोलेंगे हम लोग डब कहते हैं, डब। तो एक क्वेश्चन पूछता है कि फर्स्ट हर्ट साउंड के समय, फर्स्ट हर्ट साउंड कब होता है, हार्ट के वेंट्रिकल के सिस्टोल के समय। जब वेंट्रिकल सिस्टोल होता है उस समय बनता है, तो उसको बोलते हैं फर्स्ट हर्ट साउंड ड्यूरिंग सिस्टोल। और उस समय वेंट्रिकल का प्रेशर 120 और एरोटा का प्रेशर भी 120, दोनों में 120 mmHg प्रेशर होता है, याद रखिएगा। तो ये सिस्टोल का सिस्टोलिक प्रेशर हो गया। डायस्टोलिक प्रेशर किसको बोलते हैं कि जब डायस्टोल होते समय यहाँ पर ब्लड जो है दोनों तरफ से फोर्स डेवलप करेगी, दोनों सेलुलर वाल्व एक साथ क्लोज हो जाएगा। एक साथ क्लोज होते समय इस पर बैक फोर्स डेवलप करेगी ब्लड का, और ब्लड बैक फोर्स डेवलप से यहाँ पर सुनाई पड़ेगा, उसको बोलते हैं डब कहते हैं। तो डब इसलिए बोले क्योंकि वह क्या है, उसका ट्यूबुलर स्ट्रक्चर से साउंड बनता है, ड्यूब। तो अब क्या है ना, दो हार्ट साउंड तो देख लिया, ये दोनों हार्ट साउंड सभी में जितने भी लोग हैं सब में ये मिलेगा, और इन ऑल पर्सन लव एंड डब साउंड डेवलप। देखिए अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा अलग तरह के साउंड से। तो तीसरा जो साउंड होता है जिसको लोग बोलते हैं यहाँ पर डेवलप होता है, इसको बोलते हैं रैपिड फीलिंग बोलते हैं। तो रैपिड फीलिंग का मतलब होता है कि एरोटा एट्रियम में यहाँ से यहाँ तक में जितना ब्लड एट्रियम में भरा रहता है, ये भरे रहने के कारण क्या होता है, यहाँ पर एट्रियम में ब्लड भरा हुआ है, ये क्या करेगा, प्रेशर डालेगा। किस पे प्रेशर डालेगा, एबी वाल्व पे प्रेशर डालेगा, क्योंकि एबी वाल्व क्या होता है इस समय क्लोज रहता है। यहाँ पर एबी वाल्व क्या होता है, क्लोज रहता है। एबी वाल्व जैसे यहाँ पर प्रेशर डालेगा ना, तो एबी वाल्व यहाँ पर प्रेशर डालेगा क्या चीज के लिए, ओपन करने के लिए। लेकिन इससे पहले क्या होगा, जब ये डायस्टोल होगा तो डायस्टोल होते समय क्या होगा बताते हैं आपको, रैपिड इजेक्शन होगा। तो यहाँ पर 70% ब्लड होता है फोर्सफुली नीचे आता है। अब फोर्सफुल नीचे आने के कारण वेंट्रिकल के वॉल में वाइब्रेशन होता है, याद रखिएगा। ब्लड वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय, याद रखिएगा, वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय एट्रियम का ब्लड जब वेंट्रिकल में आता है फोर्सफुल फीलिंग होता है। फोर्सफुल फीलिंग के कारण यहाँ पर एक वाल पे वाइब्रेशन होती है, जिस वाल पे वाइब्रेशन होता है उसको लोग बोलते हैं थर्ड हर्ट साउंड। लेकिन थर्ड हर्ट साउंड सभी लोगों में अब नहीं अपेयर होती है। यह अपेयर या तो किसी एथलीट्स में होता है, या चिल्ड्रन में होता है, या फिर डिजीज कंडीशन में होता है। अभी तो बता डिजीज कंडीशन बता देते हैं, लेकिन ये पहले बताते हैं कि कौन कौन सा साउंड क्यों डेवलप हुआ। तो यह थर्ड हर्ट साउंड क्यों डेवलप हुआ, क्योंकि जब एबी वाल्व खुलता है, इस समय एबी वाल्व खुलता है, खुलते समय क्या होगी, जो एट्रियम का ब्लड है वो नीचे फोर्सफुली फीलिंग होगा। फोर्सफुली फीलिंग होने के कारण क्या होता है, वेंट्रिकल में वॉल में वाइब्रेशन होती है। तो इसका जो साउंड होता है इसको लोग बोलते हैं टिक बोलते हैं, TIK, टिक साउंड होता है। तो सेकंड हर्ट, फर्स्ट हर्ट साउंड लव और सेकंड डब। तो लव डब सब सुनाई पड़ता है, लेकिन तीसरा अगर किसी पेशेंट में होगा तो क्या होगा, लव डब टिक, लव डब टिक, लव डब टिक, ऐसा साउंड होता है। और चौथा जो बता रहे थे कि एट्रियम में जो ब्लड है वो फाइनल फीलिंग के समय, जब फाइनल फीलिंग होता है, जब ऐसे नोट से इम्पल्स बनता है, तो ये जब सिस्टोल होता है तो उस समय क्या होगा, उस समय जो डेवलप एट्रियम के वाल में प्रेशर बनता है। तो सिस्टोल के समय एट्रियम के वाल में प्रेशर बनता है, एट्रियम सिस्टोल के समय, तो उस समय एक साउंड होता है, इसको बोलते हैं लोग फोर्थ हर्ट साउंड। तो फर्स्ट हर्ट साउंड, फोर्थ हर्ट साउंड का नेचर कैसा होता है, टैग, TAK, टैग। तो लव डब टैग, लव डब टैग, लव डब टैग, यानी कि और दोनों जो अब नॉर्मल साउंड है ये दोनों डायस्टोल में दिखाई देता है। ये क्वेश्चन पूछता है कभी भी कि दो थर्ड हर्ट साउंड और फोर्थ हर्ट साउंड हार्ट के वेंट्रिकल के किस समय सुनाई पड़ता है, तो वेंट्रिकल के किस समय, वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय, याद रखना होगा। तो इसलिए फर्स्ट हर्ट साउंड लव, सेकंड डब, टिक टैक। और चालू साउंड अगर रहेगा तो क्या ऐसे होगा, लव डब टिक टैक, लव डब टिक टैक, ऐसे सुनाई पड़ता है आपको। अब हम लोग आते हैं कि इसमें क्या क्या सुनते हैं हम लोग। सबसे पहला चीज ये हर्ट साउंड जो फर्स्ट है ये आपको क्या होगा, ये आपको एबी वाल्व क्लोज होने से बनता है। और दोनों में पहले कौन क्लोज होता है, माइटल वाल्व पहले क्लोज होता है टैकस में, लेकिन इसका इतना फ्यू सेकेंड है जिसको कोई बता नहीं सकता है। लेकिन कोई पूछ दे आपसे
कि दोनों में कौन सबसे पहले वो क्लोज होता है, तो उस तरह से बता देंगे आप लोग। तो इस तरह से क्या है कि यहाँ पर हम इसको थोड़ा बताते हैं कि चेस्ट से कैसे सुनते हैं। तो ये तो आपको हो गया कि 4 तरह का हार्ट साउंड मिलता है, और चारों हार्ट साउंड जो एक हार्ट साउंड सिस्टोल के समय, एक डायस्टोल के समय, और 2 जो एक्स्ट्रा साउंड है वो आपको अबनॉर्मल कंडीशन में डायस्टोल में ही सुनाई पड़ता है ये। चलिए, तो हमको अगर चेस्ट पे अगर सुनना होगा तो हम हार्ट साउंड को कैसे सुनेंगे। तो चेस्ट में जैसे मान लीजिए सपोज दैट ये स्टर्नम हुआ, नंबर 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। तो यहाँ पर अगर सुनना चाहते हैं तो ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है। तो जनरली क्या होता है कि थर्ड रिब से, याद रखिएगा, थर्ड रिब्स के नज़दीक एरोटिक एरिया होता है, ऑर्टिक एरिया, ये जो देख लीजिए ऑर्टिक एरिया यहाँ पे आता है। तो ऑर्टिक भाल्व यहाँ पे होती है। और ऐसे बताए थे कि ये जो भाल्व होता है ना, सेलुलर भाल्व, ये हार्ट में नहीं होता है, हार्ट से 2.5 सेंटीमीटर अलग होता है, ऊपर की तरफ होता है ये भाल्व, इसलिए हार्ट के अंदर नहीं होता है। और यह होता है आर्टिक एरिया, यहाँ पे जो होता है थर्ड रिब्स के नज़दीक, यहाँ पे होता है पल्मोनरी एरिया, इसको बोलते हैं पल्मोनरी एरिया कहते हैं। तो ये सेकेंड हार्ट साउंड यहाँ पे मिलेगा, सेकेंड हार्ट साउंड जब भी मिलेगा तो यहाँ भी सुन सकते हैं, यहाँ भी सुन सकते हैं। इसके बाद 4th 5 6, यानी कि यहाँ पर 5 6 में राइट साइड में यहाँ पर सुना पड़ेगा क्या आपको, इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड एरिया, और यहाँ पर सुना पड़ेगा आपको माइटल एरिया, इसको माइटल एरिया बोलते हैं। यहाँ पर दोनों तरफ क्या सुनाई पड़ेगा आपको, फर्स्ट हार्ट साउंड, और यहाँ पर सुनाई पड़ेगा आपको सेकेंड हार्ट साउंड। लेकिन जो थर्ड और फोर्थ सुनना चाहते हैं तो थर्ड को कहाँ सुनेंगे, इस एरिया में, अब फोर्थ को कहाँ सुनेंगे, ऊपर में सुनते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि जब भी हम लोग, इसलिए जब भी स्टेथोस्कोप से एग्जामिनेशन करते हैं तो यहाँ से यहाँ तक टोटल एरिया में हम लोग स्टेथोस्कोप लगा करके और सुनते हैं कि कहाँ पे कौन सा है, ये एक्सपीरियंस पता चल जाएगी, अब आराम से इसको सुन सकते हो। तो ये जो है हार्ट साउंड फर्स्ट का क्या है, लब आना चाहिए। हार्ट साउंड फर्स्ट लब क्यों नहीं आवेगी, नॉर्मल करेक्टर लब का है, नॉर्मल करेक्टर लब क्यों नहीं आवेगी, या तो माइटल भाल्व प्रोलैप्स होगा, माइटल स्टेनोसिस होगी, माइटल भाल्व डैमेज कर जाएगा, तब आपको फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देने में दिक्कत होगी। दूसरा आता है सेकंड हार्ट साउंड। सेकंड हार्ट साउंड कहाँ पे सुनाई पड़ता है, सिमुलर भाल्व सुनते हैं। इसका डिमिनिश्ड होना कब हो सकता है, सेकंड हार्ट साउंड डिमिनिश्ड कब हो जाएगी, जब ऑर्टिक भाल्व में स्टेनोसिस हो या फिर पल्मोनरी भाल्व में स्टेनोसिस होता है। तो इसका कंडीशन में स्टेनोसिस केस में आपका सेकंड हार्ट साउंड सुनाई नहीं पड़ेगा। अब कहेंगे दोनों हार्ट साउंड ज़्यादा कब सुनाई पड़ता है, तो दोनों हार्ट साउंड सुनाई पड़ता है जब स्ट्रेस कंडीशन होता है, बीपी हाई रहता है, तो उस कंडीशन में ज़्यादा सुनाई पड़ेगा आपको। अब आता है बात थर्ड हार्ट साउंड का, जिसको टिक बोलते थे हम लोग। तो टिक हार्ट साउंड कब सुनाई पड़ता है, कि जब आपका वेंट्रिकल के वाल में जब स्टिफनेस हो, वेंट्रिकल वाल में हाइपरट्रोफी हो, वेंट्रिकल में आपका मायोकार्डियल इंफार्क्शन हो, तो उस केस में आपको टिक का सुनाई पड़ेगा, यानी लबडब टिक ऐसे सुनाई पड़ेगा आपको। इसका मतलब कि भाल्व का कोई ना कोई वाल में कोई ना कोई प्रॉब्लम आ चुकी है, इसलिए वहाँ पर क्या हो रही है, धक्का दे रही है। तो उसके बाद आता है फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड एटीएम से बनता है। क्यों, ऐसे तो नॉर्मल नहीं पता चलता है, कब, जैसे ज़्यादा तेज दौड़ने पर या बच्चों के केस में, उस समय फोर्थ हार्ट साउंड कभी कभी मिलता है। लेकिन अप्लाइड में क्या होगी, जब एक्टियल मसल्स में अगर बाय द वे इन्फेक्शन हो, तब उस केस में आपको फोर्थ हार्ट साउंड आपको सुनाई पड़ेगा। इस तरह से हार्ट साउंड फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, 4 हार्ट साउंड होता है। देखिए 2 ऑडिबल होता है जिसको बोलते हैं फर्स्ट और सेकेंड, 2 नॉर्मल नॉन ऑडिबल है, लेकिन जब डिजीज होगा तो ये परसेंट हो जाएगी। अब समझ में आ गया होगा आपको यह कहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड का अबनॉर्मलिटी है, कहाँ सेकंड का अबनॉर्मलिटी है, कहाँ थर्ड का है, कहाँ फोर्थ का है, ये इसका क्लिनिकल वैल्यू है। आप खुद इसको सोचिएगा तो समझ में आ जाएगी यहाँ पर वाइब्रेशन क्यों ज़्यादा हुआ। वाइब्रेशन तब ज़्यादा होगा जब मायोकार्डियल मसल्स उसका कमज़ोर हो जाएगी, तब ये इसमें भी वाइब्रेशन कम होगी जब मायोकार्डियल मसल्स कमज़ोर हो जाएगी, या फिर इनपुट ज़्यादा हो रही है, तो इनपुट ज़्यादा होने पर भी जो सेकेंड जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो ज़्यादा मिलता है। तो इनपुट जब भी ज़्यादा होगा तो फोर्थ हार्ट साउंड मिलेगा। इनपुट ज़्यादा कब होगा, जब तेज़ दौड़िए, आप तेज़ दौड़ के देखिए साउंड को सुन करके आपको मिलेगा। खैर ये सब का हार्ट साउंड का है, इसको सोचने की बात है, क्लिनिकल पार्ट है। जितना इसको आप देखते रहिएगा उतना आपके लिए स्ट्रांग होगी। बस थीम यही था कि कौन कहाँ बनता है। लेकिन ये बात जरूर याद रखिएगा कि कभी भी हार्ट के भाल्व से और हार्ट के वाल से साउंड नहीं बनता है। वो बनता किससे है, ब्लड उस पर प्रेशर डालता है, फोर्सफुली अटैच करता है, तभी वह वहाँ पर साउंड डेवलप होता है। बाकी बात हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। थैंक्स।